हेलो गाइस, तो आज हम लोग जा रहे हैं चिड़ियाघर। तो चलिए और आप लोग को भी दिखाएंगे, चिड़ियाघर का मनोरंजन कराएंगे। तो चलते हैं, देख सकते हैं आप लोग कितना आदमी अपने किए नहीं, दूसरे को पहले दिखाएंगे। देख सकते हैं, भैया लोग, बच्चे लोग सब है। और चलिए देख सके छे। और चलो बस पकड़बे ये हम अभी हम कत से पकड़े छी, कलकत्ता के चीना मार्केट से। कलकत्ता के चीना मार्केट से हम बस पकड़ब और ये सब पकड़ कर जब चिड़ियाघर, ठीक है, में जाएंगे। ये इसमें जाएंगे। क्या बात कर रहे हैं, हम लोग कलकत्ता में है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए देख रहे हैं। पहले गाइस हम लोग आ गए हैं, पहुंचने वाले हैं चिड़ियाघर। तो आप लोग देख सकते हैं, भैया बाय बाय। और इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। अगला जगह कहाँ जाना है इनको ये भी बोलिए, थोड़ा चूज कर ले। चलिए इतना कमाते हैं यूट्यूब से। और चलिए हम लोग आप लोग को दिखाएंगे कि अंदर में क्या है, शेर भालू जितना चीज हो सके हमसे। तो चलिए हम चैनल सबको आप लोग देख सकते हैं, देख रहे हैं, पूरा शांति इलाका है। ये बच्ची लोग आ रही है और देख सकते हैं पूरा साइड इलाका में बहुत है। हाँ। तो आप लोग देख सकते हैं। तो बोल कहाँ जा रही है? चिड़ियाघर। हाँ देख सकते हैं, देखिए इसमें कमांडो पूरा रहता है, फौजी भाई लोग देख रहे हैं, पूरा दीवार से घिरा हुआ है। हाँ देख रहे हैं, तो बड़ा बड़ा लगा हुआ है और एक पूरा मिलिट्री हाथी है, ये है कमांडो सर सब। वह बैठा हुआ है धूप में। आप लोग देख सकते हैं, मगरमच्छ है, देखिए भाई लोग, मगरमच्छ है। आप लोग देख सकते हैं, मगरमच्छ यहाँ पे है। देखिए ये चिड़ियाघर कोलकाता का है। हरिण है, खींच ले तो क्या देख लेते हैं। आप लोग देख सकते कि सब जा रहा है, ज्यादा जूम भगल छे। आप लोग देख सकते हैं, बच्चे लोग सब निकल गया है। और देखिए ये है चिड़ियाघर कोलकाता का। आप लोग देख सकते हैं, ये हरिण है। ये देखिए भयंकर, आप लोग देख सकते हैं, मगरमच्छ। क्या बोलबो जनता से बोल आमन दाढ़ी থাকবে। और देख सकते हैं कि ये पूरा गाछ इन लोग का खाने उने का आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं, दो हाथी है इसमें। फोटो लेते रहे, ये पूरा हाथी ग्राउंड का है।
हम लोग नाश्ता कर रहे हैं। सब बच्चे लोग खा रहे हैं, फिर उसके बाद घूमेंगे, आप लोग को वीडियो दिखाएंगे। आप लोग देख सकते हैं।